आज हम अपने बेबी अलेक्जेंडर को तरबूज खिलाएंगे। तरबूज क्योंकि ग़िज़ाइयत के हिसाब से बहुत मुफीद है, जैसे कि विटामिन ए, बी और सी इसके अंदर भरपूर है और गर्मियों में बर्ड्स को डिहाइड्रेशन से बचाता है। इस तरह से आपने छोटे पीसेस करके अपने पेरट को खिला देने, वो बहुत शौक़ से खाएगा। पीसेस ज़्यादा बड़े ना हो जो कि वो निगल ना सके। और आप देख सकते हैं कि ये पीछे कॉकटेल जो है वो भी मांग रहा है। कॉकटेल को भी बहुत पसंद है वाटरमेलन, तभी हम उसको भी अभी खिला रहे हैं। ये देखें कैसे शौक़ से खा रहा है। इसी तरह एलेक्स यानी छोटे अलेक्जेंडर पैरट और उसके फ्रेंड्स जो कि लेमन, वनीला और मार्टू हैं, वो कॉकटेल्स हैं, उनकी अपडेट के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक्स।